हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, सर्दी का मौसम आ चुका है। तो सर्दी का मौसम है और सर्दी जुकाम खांसी ना हो, ये तो हो ही नहीं सकता है। और एक बार सर्दी जुकाम या खांसी स्टार्ट हो गई और खांसी तो स्टार्ट हो जाए तो फिर तो ख़त्म होने का नाम नहीं लेती है। हम इतने कफ सिरप ख़त्म कर देते हैं पर खांसी नहीं जाती है। तो दोस्तों, आज मैं आपकी सर्दी जुकाम खांसी भगाने का इलाज लेके आई हूँ और ये 100% सही इलाज है। इससे आपकी खांसी तो दूर भागनी ही है। तो इसके लिए हमें 2 इंग्रेडिएंट्स चाहिए। एक तो चाहिए अदरक और एक चाहिए शहद। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो। शहद का काढ़ा बनाने के लिए हमें चाहिए शहद और अदरक। सबसे पहले हम लोग अदरक को छील लेंगे और कद्दूकस कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, मैंने अदरक को कद्दूकस कर लिया है। आप भी ऐसे ही कद्दूकस कर लीजिएगा और उसे एक सूखे कपड़े या छन्नी से दबा के निचोड़ लीजिएगा, उसका रस निकाल लीजिएगा। चलिए हम इसका रस निकाल लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैंने अदरक का रस निकाल लिया है। आप लोगों को जितनी ज़रूरत हो उतना ही अदरक कद्दूकस कीजिएगा और उसका रस निकालिएगा, नहीं तो वो वेस्ट हो जाएगा। तो मैंने इतना ही रस निकाला हुआ है। इसमें हम लोग शहद मिला देंगे 2 चम्मच। ठीक है दोस्तों, 1 चम्मच और 2 चम्मच शहद मिला देंगे। और इसे मिक्स कर लेंगे। याद रखिए दोस्तों, इसको खाने के बाद आपको पानी नहीं पीना है और इसे लीजिएगा आधा चम्मच दिन में 2 बार। और आप देखिएगा कि 2 दिन में आपकी खांसी दूर हो जाएगी। और जो अदरक से ये अदरक का जो बचा हुआ हिस्सा है उसको आप चाय बनाने में यूज़ कर सकते हैं। और ये रेमेडी आपको मेरी कैसी लगी आप लोग बताइएगा कमेंट करके। और मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू।